अक्सर पेरेंट्स की कंप्लेन होती है कि मेरे बच्चे के नाक से खर खर की आवाज आती है और बच्चा सही से सो नहीं पाता है। नोज ब्लॉक होने से बच्चा बहुत ही रोता है। ऐसा तभी होता है जब आसपास की सूखिया बच्चे के नाक में जाती है तो उसमें से सिक्रीशन होता है और वो सिक्रीशन जम जाता है, तब बच्चे के नाक से ऐसे खर खर की आवाज आती है। लेकिन कई पेरेंट्स इसमें गलती करके तुरंत ही नेबुलाइजेशन चालू कर देते हैं, लेकिन ऐसी गलती कभी नहीं करना है। सिंपल सलाइन नेजल ड्रॉप बच्चे के नाक में 2-2 बूंद डालना है। इससे आपके बच्चे का नोज एकदम क्लियर हो जाएगा, बच्चा सही तरीके से सो भी जाएगा। और फिर भी जो आराम नहीं मिला तो बच्चे को नेजल सक्शन करना पड़ सकता है।